हाँ जी नमस्कार। हाथ से देखो अरे संस्थान के संचालक ने बताया कि यहाँ पार्सल की सुविधा भी उपलब्ध है। मात्र 1 घंटे की शीघ्र सुविधा यहाँ उपलब्ध है। जी हाँ, 1 घंटे पहले आप आदेश दें और आपको घर बैठे पार्सल तैयार सेवाओं का लाभ उठाने के लिए सुबह टिकट ताकि आप एक बात पहला संभव हो। अच्छी देखते ही चोरी हो गई, क्या करना है? साढ़े 4 करीब पुलिस वालों का फोन आया कि आपका शटर टूटा हुआ है। उसके बाद हम लोग यहाँ आए तो हम लोग टूटा हुआ पाया। उसके बाद हम लोगों ने अंदर जाके देखा तो उन लोगों ने हमारा गला तोड़ दिया और उसमें से 5-1 हज़ार रुपये करीब
थे जो वो लेके चले गए। उसके बाद हमारे पास में जल्दी का भी गल्ला तोड़ा उन्होंने, जल्दी का भी शटर तोड़ा है। आगे बीकानेर स्वीट्स और आसपास के एरिया में भी 3-4 जगह की दुकानों के शटर तोड़ा है। अब चोरों के हौसले इतने बुलंद हो गए कि वो सुबह सुबह शटर तोड़ने लग गए। आपके दुकान से क्या क्या गया? सामान तो कुछ नहीं उठाया, पर कैश उन्होंने निकाल दिया। काय की दुकान है आपकी? ई मित्र CSC की दुकान है। आपका नाम? मेरा नाम पवन शाह। कितने है दुकान आपका? जी, दुकान किस जगह पे आपकी? आदर्श नगर रोडवेज बस स्टैंड के सामने। 4:15 का टाइम था। गाड़ी पहले आगे गई, पीछे बैग लेके आई है, और बैग लेने के बाद चोर एक आया अंदर आने के बाद उसने शटर को, 2 जने आए, शटर को ऊंचा किया। उसके बाद उन्होंने, अंदर जाने की जगह नहीं मिली उनको, उन्होंने अपने शटर को ऊंचा करके ही छोड़ गए। मालिक के शुक्र है, बाबा की कृपा है, हमारे लाली भाई का मंदिर पश्चिम मंदिर है ये, इनकी इतनी कृपा है जो हमारे कभी चोरों का ऐसा वास्ता हुआ नहीं है। पर हम चोरों को ने बड़ी हिम्मत के साथ अपना दर्जा दिखाया और इन्होंने चोरी करने का प्रयास पूरा किया। क्या और भी आसपास में कुछ? और आसपास के 2-3 दुकानों के ताले और तोड़े हैं इन्होंने। काय में थे या काय के? ये एक गाड़ी थी इनके, जो बिना नंबर की गाड़ी थी, जिसकी गाड़ी बिल्कुल शोरूम थी वो। और इसमें सीसी कैमरे में 3 जने नजर आए। 2 जने पहले उतरे, फिर 1 जना बाद में आया। 2 जने पहले दुकान के अंदर घुसने की कोशिश करी, ऊंचे होने के बाद उनको जगह घुसने की नहीं मिलने के बाद वो अपने बाहर निकल गए। उस टाइम पुलिस आ चुकी थी, पुलिस ने सीसी कैमरे वगैरह सब चेक किए और सारे वो करने के बाद ये ऐसा हादसा हुआ हमारे साथ। कहाँ पे, किस जगह दुकान आपकी? ये लाली भाई के मंदिर के पास है, और सीट एंड बेकर के नाम से दुकान हमारी, और आदेश नगर के अंदर ही है ये। क्या गया आपके? चोरी में तो कुछ भी नहीं लगे, बस शटर का नुकसान करके गए हमारे, और कुछ नहीं हुआ। आपका पूरा नाम? मेरा नाम है सत्यनारायण माहौर, लाली भाई का मंदिर का पुजारी। भाई से बताइए क्या हुआ आपके यहाँ? वह 4:30 करीब पुलिस वालों का फोन आया कि आपका शटर टूटा हुआ है। उसके बाद हम लोग यहाँ आए तो हमने शटर टूटा हुआ पाया। उसके बाद हम लोगों ने अंदर जाके देखा तो उन लोगों ने हमारा गल्ला तोड़ दिया, और उसमें से 5-1 हज़ार रुपये के करीब थे जो वो लेके चले गए। उसके बाद हमारे पास में जल्दी का भी गल्ला तोड़ा उन्होंने, जल्दी का भी शटर तोड़ा है। आगे बीकानेर स्वीट्स और आसपास के एरिया में भी 3-4 जगह की दुकानों के शटर तोड़ा है। अब चोरों के हौसले इतने बुलंद हो गए कि वो सुबह सुबह शटर तोड़ने लग गए। आपके दुकान से क्या क्या गया? सामान तो कुछ नहीं उठाया, पर कैश उन्होंने निकाल दिया। काय की दुकान है आपकी? ई मित्र CSC की दुकान है। आपका नाम? मेरा नाम पवन शाह। कितने है दुकान आपका? जी, दुकान किस जगह पे आपकी? आदर्श नगर रोडवेज बस स्टैंड के सामने। बताइए आपका। ये आदर्श नगर के अंदर आज सिलसिलेवार चोरी की वारदातें हुई है। 3 दुकानों के अंदर ताले तोड़े गए हैं। एक अमन फार्मा है, 2 इधर हमारे अशोक जी का एक कॉम्प्लेक्स है, उसके अंदर कंप्यूटर की और दुकान है। चोरी करने वाले नियत मतलब कोई प्रोफेशनल चोर नहीं करके सिर्फ पैसों के लिए आया था, क्योंकि वो जो एक दुकान है उसमें से शायद अभी कहने में ये आया कि भाई सिर्फ 10 रुपये का नोट जो उसको गले में मिला वही लेके गया, कंप्यूटर के सामान छोड़ गया। तो निश्चित तौर पर कोई स्थानीय चोर है, कोई गैंग है जो उसने सिलसिलेवार ये पूरी करी है। लेकिन पुलिस की इस पे रात की गश्त का और पुलिस का बड़ा एक लूप होल है कि नेशनल हाईवे के ऊपर, इस पूरे हाईवे के ऊपर इस प्रकार से चोरी हो जाए तो सरकार, आपको पता ही है सरकार कैसी चल रही है, किसकी सरकार है और कैसी सरकार चल रही है, उस पर मैं टिप्पणी नहीं करना चाहता। देखिए ना, हौसले बुलंद तो है ही ना। अब ये नेशनल हाईवे के ऊपर बड़ी सड़क में, मतलब ये चलता फिरता आदमी, यहाँ तो ये रोड तो कभी बंद ही नहीं होता है, और उस रोड के ऊपर इतना शटर ऊपर करके चोरी करना, अंदर घुसना और अंदर घुस के ले जाना, मतलब ये ऐसा लगता है क्या पता बिना शय के भी किसी शय में भी किया हुआ हो तो कोई बड़ी बात नहीं है। 100% पुलिसिंग की कमी है, गश्त नहीं है पुलिस की, गश्त समय पे पुलिस की गश्त होती। तो अब देखिए ना, मेन रोड है, कहीं अंदर गली कुचों में होता, कहीं घर दरबार में होता तो समझ में आता। मेन नेशनल हाईवे की मेन सड़क के ऊपर ये रात बेरात ये सड़क कभी सुनी नहीं रहती। तो मुझे एक बार तो आके गई बताते हैं, पुलिस ने शायद स्थानीय स्तर पर फोन नंबर लेकर फोन कर दिया था तो वो लोग आ गए, लेकिन अब जांच के लिए और एक बार आएगी, उसके बाद देखते क्या होता है। देवेंद्र सिंह शेखावत, स्थानीय पार्षद। आज हम हमारे आदर्श नगर मेन रोड के सामने आर्य समाज के पास में ज्वेलर्स की दुकान है, श्री ज्वेलर्स, और एक कंप्यूटर वाले की दुकान है, मेडिकल के
फार्मेस वाले की दुकान है, इन 3 के शटर ऊंचा करके इनके चोरी का प्रयास चोरों ने किया है। इसका मतलब चोर आज भी हिम्मत करके कर रहे हैं। कानून कमी ना कमी प्रशासन पुलिस की है कि यहाँ पे 1 घंटे के दरमियान कोई नज़र नहीं आया होगा जब ये 3 दुकानों को उन्होंने ताला, एक दुकान ने 3 दुकानों के ताले तोड़ के और वो शटर ऊंचा करके चोरी का प्रयास किया। ऐसे में मैं मेन रोड है, गली कूचों का क्या हाल होगा जब मेन रोड पे 4 बजे यहाँ लोग पब्लिक चलने लग जाती है। 4 से पहले 3:45 के आसपास हुआ। 5 बजे तो मैं खुद नसीराबाद से वापस आया था। यहाँ पुलिस और ये प्रशासन देखा मैंने, और वो ये छानबीन कर रहे थे। गाड़ी बता रहे थे लोग, पुलिस वाले बता रहे थे कि गाड़ी प्लेजर गाड़ी थी, उसके अंदर 2-3 जने थे, वो भाग चुके हमको थे। ये सूचना तक है। चोरी में जैसे कंप्यूटर वाला कह रहा मेरे 10 रुपये, ज्वेलर्स वाले की दुकान, उन्होंने, वो आदमी बाहर के हैं, उनको पूरा नहीं मालूम कि एक गली के बाद दूसरी दुकान ज्वेलर्स की, उन्होंने वो शटर ऊंचा करके अंदर जा नहीं सके। उसका हादसा बचता हुआ रहा ज्वेलर्स वाले का। महेश चौहान, ओबीसी कांग्रेस अध्यक्ष।